أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم وقال تعالى أقيموا الصلاة وآتوا الزكاة صدق الله العظيم. بہت ہی قابل صد احترام نوجوان دوستوں, بزرگوں, ساتھیوں, پردہ نشین ماؤں اور بہنوں, روزوں کے مسائل پر بہت ساری باتیں ہم نے تفصیل سے سن لی ہے. چلیے آئیے, اسلام کا ایک اہم رکن, دین کا ایک اہم رکن, اللہ کا ایک اہم حکم زکوٰۃ کو لے کر آج تھوڑی سی گفتگو کر لیتے ہیں. پیغام رمضان کے اس پاکیزہ سلسلے میں ہم زکوٰۃ کی اہمیت اور زکوٰۃ کے کچھ اہم مسائل پر بھی بات چیت کرتے ہیں. تو آج سب سے پہلے ہم بات کرتے ہیں زکوٰۃ کی اہمیت پر, کہ اسلام میں زکوٰۃ کی اہمیت کیا ہے. میرے دوستو, پیارے آقا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث بھی سامنے آئیں گی, جس میں بار بار نماز اور روزے کے ساتھ زکوٰۃ کی بات اور تاکید کی گئی ہے. اسی طریقے سے آپ کو میں بتا دوں کہ قرآن پاک میں بار بار جگہ جگہ نماز اور روزے کی جو آیتیں آئی ہے, وہیں پر اللہ رب العزت نے زکوٰۃ کا حکم بھی, اکثر جگہ آپ کو نماز کے حکم کے ساتھ ملے گا. جیسے میں نے ابھی آپ کے سامنے آیت پڑھا, اقیم الصلاۃ وآت الزکاۃ, اللہ کہتا ہے نماز کو قائم کرو, زکوٰۃ دیا کرو. تو اکثر جگہوں پر آپ کو قرآن میں جہاں نماز کا حکم آیا ہے, وہیں پر آپ کو زکوٰۃ کا حکم بھی ملے گا. زکوٰۃ بھی فرض کا درجہ رکھتی ہے. نماز اور روزے کی طرح زکوٰۃ بھی مسلمانوں پر فرض کی گئی ہے, اس لیے ان دونوں کے بعد اکثر زکوٰۃ کا ہی بیان کیا جاتا ہے. اور عام طور پر فقہ اور حدیث کی کتابوں میں تو اس کا ذکر نماز کے بعد ہی میں آتا ہے. نماز, روزہ اور زکوٰۃ, یہ تینوں عبادتیں اہل ایمان پر, مسلمانوں پر فرض ہے, اور ان تینوں کی اپنی اپنی ایک اہمیت ہے جس میں کوئی فرق نہیں, کوئی فرق نہیں. جیسے روزہ فرض, جیسے نماز فرض, ایسے ہی زکوٰۃ فرض. ہاں, نماز اور روزہ اور زکوٰۃ, ان میں تھوڑا سا فرق کیا ہے کہ نماز اور روزہ ہر مسلمان پر فرض ہے, چاہے وہ امیر ہو یا غریب ہو, فقیر ہو, جھوپڑی میں رہتا ہو یا کوٹھی میں, محل میں رہتا ہو, کہیں پر بھی رہتا ہو. نماز, روزہ, امیر, غریب, فقیر, بادشاہ, مزدور, سب پر فرض ہے. لیکن زکوٰۃ کا مسئلہ یہ ہے کہ زکوٰۃ صرف امیر پر فرض ہے. اس کی ایک پورا نصاب بتایا ہے جس پر ہم آگے بات کریں گے. جی ہاں, تو زکوٰۃ صرف مالدار پر فرض ہے جن کو اللہ نے مال دیا ہے. میں نے گزشتہ کل بھی ہمارے یہاں جب میں اعلان کر رہا تھا جمعیت علماء کے تعاون کی اپیل جب میں کر رہا تھا, اور مدارس کے تعاون اور مدد کی جب اپیل کر رہا تھا, تو میں نے گزشتہ کل بھی ہمارے یہاں کی مسجد ابراہیم میں لوگوں کو یہ کہا کہ میرے یارو, اگر اللہ نے دینے والا بنایا, مال دیا, مالدار بنایا, دینے والا بنایا, تو اللہ کا شکر ادا کرنا کہ میرے مالک تیرا احسان ہے, تیرا کرم ہے کہ تو نے مال دیا, دینے والا بنایا. اگر تو چاہتا تو ہمیں
भिखारी बना सकता था, तू हमारे दोनों हाथों में कटोरा थमाकर हमें किसी सात परिया मस्जिद के दरवाजे पर खड़ा कर सकता था, लेकिन मेरे मौला तेरा बड़ा एहसान है कि तूने मालदार बनाया, तूने देने वाला बनाया। तो उसने देने वाला बनाया तो खुश होना चाहिए कि मेरे मौला तेरा एहसान है, तेरा कर्म है कि तूने देने वाला बनाया, खुश होना चाहिए। बाल लोग बड़े अजीब होते हैं, उनसे माल छूटता नहीं है, देना बड़ा भारी जाता है, माल को लुटाना, ज़कात जो फर्ज है उतना भी देना उनको बड़ा भारी जाता है। है ना, कुछ लोग ऐसे कि चमड़ी जाए पर दमड़ी ना जाए। लेकिन मेरे यारो, इस्लाम तो वो है जो आपकी चमड़ी भी मांगता है और दमड़ी भी मांगता है, यानी आपसे इस्लाम जान भी मांगता है, माल भी मांगता है। जब जान की जरूरत हो जान दे दो, जब माल की जरूरत हो माल दे दो, इस्लाम इसी का नाम है। जब जान मांगे तो जान दो। साहबा ने जब जान मांगी गई, प्यारे नबी ने ऐलान किया, तो साहबा ने जाने कुर्बान किया, अपने दूध पीते बच्चों को भी लाकर पेश कर दिया। और जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने माल मांगा, माल का ऐलान किया, तो फिर साहबा ने झाड़ू घर पूरा झाड़कर झाड़ू भी लाकर पेश कर दिया। तो इस्लाम जान की कुर्बानी भी चाहता है और माल की कुर्बानी भी चाहता है। हाँ, अब अल्लाह ने जिनको जकात देने वाला बनाया तो वो जकात दें, अगर वो ज़कात नहीं देगा तो जाहिर बात है कि उसका वबाल बड़ा खतरनाक आएगा। देने वाले को अल्लाह ने कहा है कि जो लोग खुदा की राह में अपना माल खर्च करते हैं, जो देते हैं, उनके बारे में अल्लाह कहता है कि उनकी मिसाल उस दाने की तरह है जिसमें सात बालियां लगी और फिर हर एक बाली में 100-100 दाने हों। यानी अल्लाह कहता है कि ज़कात के एक पैसे के बदले 700 नेकियां मिलती है। अल्लाह कहता है कुरान पाक में सूरह बकरा की आयत है, मसलुल्लज़ीन युन्फिकूना अमवालहुम फी सबीलिल्लाह कमतलि हब्बतिन अंबतत सब'अ सनाबिल फी कुल्लि सुंबुलतिन मिअतु हब्बा, सूरतुल बकरा। अल्लाह कहता है कि जो लोग अपना माल अल्लाह के रास्ते में खर्च करते हैं उनकी मिसाल उस दाने की है जिसमें 7 बालियां निकलती है और हर एक बाली में 100 दाने होते हैं। यानी अल्लाह उसके माल को इतना बढ़ाएगा। अल्लाह ने दाने की और बाली की मिसाल देकर समझाया। अल्लाह देने वालों से बड़ा प्यार करता है, अल्लाह सखी से बड़ा प्यार करता है। और हदीस में आता है कि सखी से अल्लाह भी प्यार करता है, यानी खालिक भी प्यार करता है, और सखी से मखलूक यानी अल्लाह के बंदे भी बड़ा प्यार करते हैं। कंजूस से कोई प्यार नहीं करता है। कंजूस को, अगर बाप कंजूस हो तो औलाद उसको कोसती है, बीवी उसको कोसती है अगर शौहर कंजूस हो तो। और सखी देने वाला अल्लाह की निगाह में भी बड़ा महबूब है, पसंदीदा है, बड़ा प्यारा है, और बंदों की निगाह में भी बड़ा पसंदीदा है, बड़ा महबूब है। जी हाँ, और जो लोग माल को देते नहीं हैं, जमा करके रखते हैं, बड़े सख्त अल्फाज कुरान पाक में उन लोगों के बारे में आए हैं। अल्लाह कहता है الذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنستم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون। अपने माल को जमा करके रखते हैं और अल्लाह का हुक्म ज़कात नहीं देते हैं, ज़कात अदा नहीं करते हैं, तो अल्लाह कहता है ऐ मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ऐसे लोगों को दर्दनाक ख़तरनाक अजाब की खुशखबरी सुना दो। अजाब की खुशखबरी नहीं होती है, मगर अल्लाह तंजिया तौर पर कह रहा है कि ऐसे लोगों को दर्दनाक खतरनाक अजाब की खुशखबरी सुना दो। तो मेरे भाई, अल्लाह ने अगर देने वाला बनाया तो खुश होकर दो, अल्लाह के रास्ते में खर्च करो,
लुटाओ जितना लुटा सकते हो। ज़कात की अहमियत इस्लाम में बड़ी प्यारी है, और यकीन मानो अगर मुसलमान, ये भी मैं जुमला कह रहा हूँ कि अगर मुसलमान, यकीन मानो 100% मुसलमान अगर ईमानदारी के साथ ज़कात देने वाले बन जाए, तो मेरा चैलेंज है कि मुसलमानों की औरतें ऐसा रास्तों पर भीख मांगते हुए नजर नहीं आएगी। आज आप देखो मार्केटों में लोग भीख तो नहीं दे रहे हैं, मजा ले रहे हैं, मुझे कहते हुए शर्म आती है। मुसलमानों, तुमको हमको सिस्टम दिया था अल्लाह ने ज़कात का, अगर हम उस पर अमल करेंगे तो पूरे समाज का भला होगा, खुद का भी भला होगा, देने वालों का और समाज का भी भला होगा। आज मुझे अफसोस होता है कि जिन लोगों को ज़कात का सिस्टम आसमान से नहीं मिला, मगर उन्होंने मशवरे से बनाया, कुछ बिरादरियां ऐसी है कि जिन्होंने मशवरे से ज़कात का सिस्टम बनाया उनका अपना, आज उस बिरादरी के भिखारी आपको कहीं भीख मांगते हुए नजर नहीं आएंगे, हालांकि वो गैर मुस्लिम है, नॉन मुस्लिम समाज है, नॉन मुस्लिम। हिंदू समाज में भी कुछ लोग समाज ऐसे हैं कि जिन्होंने अपनी बिरादरी का, अपने समाज का एक सिस्टम बनाया, वो अपने गरीबों की ऐसी मदद करते हैं कि उनके समाज का कोई गरीब आपको भीख मांगते हुए सड़कों पर, रास्तों पर नजर नहीं आएगा। देखो आप, सिख समाज का भिखारी आपको कोई नजर नहीं आएगा, बोहरी समाज का आपको भिखारी कोई नजर नहीं आएगा, सिंधी समाज का भी जल्दी आपको कोई भिखारी नजर नहीं आएगा, पंजाबी आपको नजर नहीं आए, ऐसे बहुत सारे समाज हैं कि वो अपने समाज की बकायदा, उनको रब ने जो दिया है कुछ सिस्टम बनाकर वो अपने समाज के गरीबों की, मोहताजों की मदद करते हैं। बस बात मैं यहीं पर ख़त्म करूँगा कि ये सिस्टम तो अल्लाह ने मुसलमानों को दिया, आसमान से ये सिस्टम उतरा कि ज़कात दो, अल्लाह ने आपको मालदार बनाया तो ज़कात दो। सच अल्लाह की कसम, अगर मुसलमान 100% ज़कात देने वाला बन जाएगा तो बड़े बड़े इदारे मुसलमानों के चले गए, बड़ी बड़ी स्कूल, बड़े बड़े कॉलेज, बड़े बड़े मदरसे, बड़े बड़े हॉस्पिटल, दीन के रिफाही, बड़े बड़े काम, खैर के बड़े बड़े काम समाज के होंगे, और हमको हुकूमत के सामने भी हाथ फैलाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। बस अल्लाह से दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला आपको, मुझे, हम सबको सही अंदाज में अल्लाह ज़कात देने की तौफीक नसीब फरमाएं। आमीन। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।